हरिओम। आज के मेरे इस वीडियो में खास करके वो पेशेंट जिनको निमोनिया है, कफ है, छाती बलगम से भरी हुई है, बहुत ज़्यादा खांसी हो रही है, ऐसे पेशेंट के लिए बहुत ही अच्छा एक एक्सरसाइज यौगिक एक्सरसाइज मैं बताना चाहता हूँ। जो आप करेंगे तो आपका कफ बलगम सब बाहर निकल जाएगा। इसमें क्या करना है कि हमें ऐसा इस तरह से ये पोजीशन में जाना है और हमारा सिर ऊपर रहेगा और हमारा मुंह नीचे की तरफ रहेगा। सांस लेने की और सांस छोड़ते वक्त हमें खांसना है। इसमें आपका सब कफ बाहर निकलता है और बाहर निकला हुआ कफ जल्दी से जल्दी आपको राहत देता है। इसके अलावा अभी और एक मैं आपको यौगिक क्रिया बताऊंगा जिसकी ऑक्सीजन लेवल कम जा रही है और वेंटिलेटर लगाना या ऑक्सीजन देना पड़ेगा, तो उस पेशेंट के लिए इमीडिएटली थोड़ा सा ऑक्सीजन बढ़ जाता है। ये मैं आपको बताता हूँ। इसमें क्या करना है, दो तकिया लेने हैं। एक तकिया अपने पेट की इधर यहाँ पर रखना है और एक अपने गले के पास, और सांस लंबी सांस लेनी है और लंबी सांस छोड़नी है। ऐसा करने से डेफिनेटली आप ऑक्सीमीटर लगा के देखना, आपका ऑक्सीजन लेवल 1-2-3 से बढ़ जाएगा। तुरंत कीजिएगा, आपको फायदा होगा। और सभी पेशेंट्स को, आपके पेशेंट के रिश्तेदारों को मैं सलाह देना चाहूँगा कि किसी भी तरह से आप टेंशन मत लीजिएगा, प्रेशर मत लीजिएगा, पॉजिटिव थॉट रखिएगा। दवाई मिले ना मिले, ऑक्सीजन मिले ना मिले, हॉस्पिटल मिले ना मिले, आपका दिमागी टेंशन रिलीफ रखना, दिमाग को स्टेबल रखना, प्रेशर न लेना सबसे बड़ी बात है। स्ट्रेस बढ़ाता है वो, उससे आपको तकलीफ हो सकती है। जो दवाई आपको डॉक्टर दे रहा है, काफ़ी दवाइयाँ, रेमडेसिविर इंजेक्शन नहीं मिल रहा, टॉसिलिजुमाब नहीं मिल रहा, लेकिन जो दवाइयाँ अवेलेबल है, काफ़ी दवाइयाँ अवेलेबल है जिसके ऊपर डॉक्टर ने 16-16, 15-15 स्कोर जिनका CT स्कैन का है, HRCT का है, उन्हें भी वो अल्टरनेटिव मेडिसिन से ठीक कर रहे हैं। आप टेंशन मत लीजिएगा, रिलैक्स रहिएगा। ऑल द बेस्ट, टेक केयर। धन्यवाद, जय हिंद।